बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भी तो फ्रेंड अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड आज हम आपको बताएंगे कि क्यों मोबाइल का बैटरी कनेक्टर किस तरह चेंज किया जाता है। क्यों मोबाइल बैटरी कनेक्टर किस तरह चेंज किया जाता है फ्रेंड। ये वाला हम इसको भी आप चेंज करेंगे, खुद हम चेंज करेंगे तो इसको हम ये लगाएंगे। तो आइए फ्रेंड वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड ये फ्रेंड इसे आपने तो फ्रेंड ये देखिए, ये अभी हमने इसको उतार लिया है। ये है इसका बैटरी कनेक्टर। हम अब इसको चेंज करेंगे फ्रेंड। ये इसका बोर्ड फ्रेंड, इसको हमने यहाँ पे एडजस्ट करना है। यहाँ पे ये फ्रेंड हमने इसको एडजस्ट किया है। तो फ्रेंड अभी हम इसको साफ़ कर ले। तो फ्रेंड अभी हाँ आपने इसको साफ़ करना है। इसको भी हमने साफ़ कर लिया। तो इसके पॉइंट को भी हमने तो फ्रेंड फिर आपने इसको इस तरह से लगा देना है। तो ये फ्रेंड जब देखिए अभी हमने इसको यहाँ पे लगा दिया है। ये फ्रेंड चेक करें पॉइंट इसके, ये भी हमने लगा दें, आपस में जोड़ दें इनको। और आप ये चेक कर सकते हैं ये पॉइंट बिल्कुल ठीक हो गए हैं। तो फ्रेंड उम्मीद है अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरी इस वीडियो के लिए। तो फ्रेंड फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज़।